दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज हम दोबारा आए हैं माशा अल्लाह अली गोट फार्म, जो मीरा रोड में फाउंटेन होटल के पीछे है। दोस्तों ये जो बकरा आप देख रहे हो ये कोटा नस्ल का है, 2 दांत फ्रेश कर चुका है दोस्तों। और जिन भाई को लेना है 18,500 में माशा अल्लाह गोट फार्म वाले देना चाहते हैं। और ज़्यादा डिटेल के लिए नंबर आपके सामने हैं, आप इस पर कॉल करें। इसका वज़न लगभग 40 किलो के ऊपर बता रहे हैं, फिर भी आप पूरी डिटेल जो है माशा अल्लाह गोट फार्म से ले सकते हो। नंबर आपके सामने है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।